मेरा सवाल ये था कि कहते हैं कि भगवान की मर्ज़ी से हर चीज़ होती है धरती पर। भगवान की मर्ज़ी से ही सब चीज़ होते हैं। अच्छे काम, जो भी हम अच्छे काम करते हैं, बुरे काम करते हैं, सब भगवान की मर्ज़ी है। भगवान की मर्ज़ी के खिलाफ एक पत्ता भी नहीं हिलता, क्योंकि जो भी हम काम करेंगे तो उसका तो जिम्मेदार भगवान ही है। तो इसका अच्छा, उसके जिम्मेदार भगवान, आप जिम्मेदार नहीं हैं? नहीं, भगवान की मर्ज़ी से ही तो सब कुछ हो रहा है ना, तो फिर हम जो कर रहे हैं तो उसमें भगवान की मर्ज़ी तो है ही ना। अच्छा, एक काम करो, आग में कूद जाओ।